हेलो दोस्तों, ये है Realme का नया मोबाइल Realme 6 जो फ्लिपकार्ट में अवेलेबल है। मैंने इसका फर्स्ट सेल में ये यूनिट परचेज़ किया है फ्लिपकार्ट से। चलिए मोबाइल के बारे में कुछ जानते हैं। बॉक्स के ऊपर में लिखा हुआ है नंबर 1 क्वालिटी स्मार्टफोन ब्रांड। नीचे Realme का लोगो है और बॉक्स के बीच में लिखा हुआ है 6। बॉक्स के ठीक नीचे तरफ मोबाइल के स्पेसिफिकेशन कुछ दिया हुआ है, जैसे कैमरा जो है 64 मेगापिक्सल प्लस 8 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल के साथ। बॉक्स के साइड में Realme 6 का लोगो है। बॉक्स के ठीक पीछे और भी कुछ है डिस्क्रिप्शन, जैसे इन डिस्प्ले सेल्फी, 90 हर्ट्ज का स्मूथ डिस्प्ले, 64 मेगापिक्सल क्वाड कैमरा अल्ट्रा वाइड लेंस के साथ, 30 वाट फ्लाश चार्ज, 4300 mAh की बैटरी और Helio G90T प्रोसेसर। नीचे है मोबाइल का कलर, जो ये इस मोबाइल का है कॉमेट ब्लू। ये 6GB रैम और 128GB रोम के साथ है और सबसे बड़ी बात, ये मेड इन इंडिया है। चलिए अब बॉक्स को ओपन करते हैं। अंदर लिखा हुआ है वेलकम टू Realme फैमिली और साथ में Realme का लोगो भी दिया हुआ है। अब इसके अंदर मोबाइल का केस है, कुछ डॉक्यूमेंटेशंस है, इसको साइड में रखते हैं। कुछ डॉक्यूमेंटेशन है दोस्तों, इसको भी दिखा देते हैं। जैसे ये Realme का क्विक गाइड है। बेसिकली इन सब चीज़ों का हमें ज़रूरत नहीं पड़ता, इसलिए साइड में रखते हैं। ये है मोबाइल का TPU केस जो ब्लैक कलर के साथ है, पूरा ब्लैक नहीं, हल्का। सिम इजेक्टर टूल। अब निकालते हैं मोबाइल को। बॉक्स में है एक 30 वाट का वूक चार्जर, जिसमें Realme का ब्रांडिंग किया हुआ है। चार्जर के इस साइड पे कुछ पावर डायमेंशन के बारे में लिखा हुआ है और ये है USB टू USB टाइप C केबल। देखिए ये टाइप C केबल है जो Realme में बहुत कम फ़ोन में है, पर Realme 6 में दिया गया है टाइप C केबल। चलिए इन सबको थोड़ा साइड में रख देते हैं। चलिए अब मोबाइल को निकालते हैं। वाह दोस्तों, काफ़ी शानदार लुक है कॉमेट ब्लू के साथ। सामने में इन डिस्प्ले सेल्फी कैमरा भी दिए गया है और डिज़ाइन आप लोग देख पा रहे हैं। नीचे से ऊपर तरफ कुछ रेज दिखाई देंगे जो Realme 6 का मेन डिज़ाइन है। यहाँ पे 8 मेगापिक्सल ऊपर में सेंसर दिया हुआ है, बीच में 64 मेगापिक्सल, फिर 2 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल। साथ में सेल्फी कैमरा है सामने में और पीछे तरफ फ्लैश भी दिया हुआ है। ऊपर तरफ कुछ नहीं है। लेफ्ट साइड में 2 वॉल्यूम बटन है और सिम इजेक्टर जो ट्रे होता है वो है। नीचे में है 3.5mm के जैक, माइक्रोफोन, भी दिया गया है। उसके साथ USB टाइप C पोर्ट और स्पीकर। राइट साइड में पावर बटन है और ये पावर बटन फिंगरप्रिंट का भी काम करता है, तो फिंगरप्रिंट सेंसर पावर बटन के साथ ही दिया गया है। और राइट साइड में मोबाइल का कुछ है नहीं। पावर बटन देख लीजिए जो फिंगरप्रिंट का भी काम करेगा। इसी के साथ फिंगरप्रिंट सेंसर भी दिया हुआ है।
पीछे का प्लास्टिक हटा देते हैं। डिज़ाइन जो है दोस्तों ये काफ़ी बढ़िया है। लाइट जो है वो नीचे के ऊपर तरफ जा रहा है, नीचे से। काफ़ी अच्छा डिज़ाइन है रियलमी की तरफ से। ये पहला ऐसा डिज़ाइन वाला मोबाइल जो रियलमी का है, ये फर्स्ट है। पीछे तरफ रियलमी का ब्रांडिंग भी आप लोग देख पा रहे हैं। चलिए अब मोबाइल को ऑन करते हैं। ये सामने में 16 मेगापिक्सल का इन डिस्प्ले कैमरा है जो पंच होल डिज़ाइन के साथ आता है। चलिए मोबाइल को स्टार्ट करते हैं। आ गया रियलमी का लोगो। चलिए स्टार्ट करते हैं। मोबाइल ऑन हो गया है दोस्तों। अब फटाफट मोबाइल का सेटअप कर लेते हैं। उसके बाद आप लोगों को दिखाते हैं मोबाइल में क्या क्या है। चलिए शुरू करते हैं। ये हो गया है मोबाइल का सेटअप। वेलकम टू रियलमी यूआई। ये यूआई जो है ये रियलमी का अपना यूआई है। पहले रियलमी में यूज़ होता था ओप्पो का कलर ओएस। ये रियलमी का अपना यूआई है जो करीब करीब स्टॉक एंड्रॉयड जैसा ही फील देगा, और ये काफ़ी बढ़िया भी है। सारे कुछ ऐप्स हैं जो रियलमी के तरफ से डाला गया है, आप उसे चाहे तो अनइंस्टॉल भी कर सकते हैं। मोबाइल का स्पेसिफिकेशन देख लेते हैं। अबाउट फ़ोन में जाके देख लीजिए। डिवाइस नेम रियलमी 6 है। जो एंड्रॉयड वर्जन है वो 10 है। एंड्रॉयड 10 के साथ ये मोबाइल आता है। इससे पहले रियलमी के कुछ फ़ोन्स में एंड्रॉयड 10 सपोर्ट किया है। ये ब्रांड न्यू मॉडल है जिसमें एंड्रॉयड 10 के साथ ही आया है। ये कुछ मोबाइल था, और ये 128 GB रोम के साथ है और रैम है 6 GB। दोस्तों सामने की तरफ यहाँ पे है स्पीकर। ये 16 मेगापिक्सल इन डिस्प्ले पंच होल डिज़ाइन के साथ कैमरा। ओवरऑल ये जो सेट है 6 GB 128 GB बढ़िया है। दोस्तों ये रियलमी का पूरा स्पेसिफिकेशन फ़ोटो के साथ हमने दिया है। ये हमारा पहला अनबॉक्सिंग वीडियो है, इसीलिए अगर कुछ गलती हुआ है तो हम लोग उसके लिए माफ़ी चाहते हैं। थैंक यू।